जब हम गौ सेवा नहीं करते, जब रास्तों में ऐसे भटकती गाय हैं, तो जो दुराचार प्रवृत्ति वाले कठोर हृदय वाले लोग हैं उनको ले जाते हैं, उनकी हत्या कर देते हैं। तो हम दूध के लिए ही नहीं, अपने धर्म की रक्षा के लिए गौ सेवा करें। दूध के स्वार्थ से नहीं कि दूध दे तो गाय, ऐसा नहीं। हम हिंदू हैं, हम सनातन धर्मावलंबी हैं, हमारा कर्तव्य है गाय की सेवा करना, अपने धर्म का पालन करना।